नमस्कार। आज हम बात करेंगे खांसी के नेचर से या टाइप से कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स के द्वारा हम कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि खांसी किस कारण से हो रही है। खांसी के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, डिफरेंशिएट करना बड़ा मुश्किल होता है कि किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को खांसी क्यों हो रही है। आज हम इस टॉपिक का सेकेंड पार्ट कर रहे हैं। हमने ऑलरेडी पिछले टॉपिक में लगभग 14-15 पॉइंट्स किए थे, जिसमें हमने बात करी थी कि इन स्पेसिफिक पॉइंट से हमें डिफरेंशिएट करने में मदद मिलती है कि किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को खांसी क्यों हो रही है। आज इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे कि किन स्पेसिफिक चीज़ों का ध्यान रखने की ज़रूरत है जो मदद करेगी हमें ये जानने के लिए कि ये खांसी सिंपल है या कॉम्प्लिकेटेड और इसमें कितना अग्रेसिव ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। टॉपिक पर जाने से पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक शेयर करें। यदि किसी व्यक्ति को खांसी सडनली राइज हो रही है तो इन्फेक्शन की तरफ पॉइंट करती है। खांसी अगर ग्रेजुअली यानी धीरे धीरे बढ़ रही है तो वो क्रॉनिक कंडीशन यानी लंग्स की कोई सीरियस बीमारी जो कि धीरे धीरे बढ़ने वाली बीमारी है उसकी तरफ पॉइंट करेगी। कुछ लंग्स की बीमारियां हैं जैसे एलर्जीज है, कुछ तरह के एस्थमाज है, उनमें फैमिली हिस्ट्री होती है, हालांकि सब में नहीं होती। अगर किसी की फैमिली में एस्थमा की हिस्ट्री है तो वो इसकी तरफ पॉइंट करेगा। इसके अलावा प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री कैसी है पेशेंट की, पहले की कोई लंग की बीमारी की हिस्ट्री तो नहीं है, पहले कभी लंग्स में पानी तो नहीं भरा था, लंग्स में कोई इन्फेक्शन तो नहीं हुआ था, पहले कभी पेशेंट को भर्ती तो नहीं किया गया था। ये सारी चीज़ें लॉन्ग स्टैंडिंग रिकरेंट इन्फेक्शंस की तरफ पॉइंट करेंगे और इसके बेसिस पे हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि खांसी का कारण क्या है। कुछ बेसिक डायग्नोस्टिक टेस्ट जैसे कि छाती का एक्सरे, सीटी स्कैन, पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, हार्ट का इकोकार्डियोग्राफी, खांसी में जो कफ आता है उसकी जांच, ये सारी चीज़ों से हम काफ़ी इंपॉर्टेंट यूजफुल इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें घर पे तो अवेलेबल नहीं होती, डॉक्टर्स के पास ही मिलती है, तो इसके बेसिस पे हम ज़्यादातर खांसियों के कारणों को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, जिससे हमें मदद मिलती है जानने के लिए कि किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को खांसी क्यों हो रही है और इसमें आगे कौन सा तरह की उसको ट्रीटमेंट देने की ज़रूरत है। अगला पॉइंट है किस तरह से सिम्टम्स बढ़ रहे हैं। मान लीजिए किसी व्यक्ति के सिम्टम्स बिल्कुल स्टैटिक है, ना बढ़ रहे हैं ना घट रहे हैं, स्टेबल है, तो उसको खांसी के अलग कारण हो सकते हैं, एलर्जी वगैरह हो सकती है। मगर अगर किसी व्यक्ति की खांसी बढ़ रही है, निरंतर बढ़ती जा रही है, पहले कम थी अभी बढ़ रही है, इसका मतलब कोई ऐसी बीमारी है जैसे कि निमोनिया, जैसे कि कैंसर, जैसे कि लंग्स की कोई इंटरस्टिशियल बीमारी जो कि बढ़ने वाली बीमारी है उसकी तरफ पॉइंट करता है, तो वहाँ पे अपने को थोड़ा अलग तरह से उसको इवेल्युएट करना पड़ता है। यदि आपने कोई पर्टिकुलर दवा का ऑलरेडी प्रयोग किया है, कोई पर्टिकुलर कीटाणुनाशक दवा का भी प्रयोग किया है, तो उसके बारे में आपके डॉक्टर को जरूर सूचित करिए। आप अगर कोई एंटीबायोटिक्स का प्रयोग कर रहे हैं, कोई टीबी का ट्रीटमेंट आपने लिया है, कोई कैंसर वगैरह का ट्रीटमेंट लिया है, तो ऐसा कोई भी आपका थेरेपी अगर हुआ है तो उसके बारे में भी आपको डॉक्टर को सूचित करना है, क्योंकि इससे भी काफ़ी यूजफुल इन्फॉर्मेशन निकल के आ सकती है कि किसी व्यक्ति को खांसी क्यों हो रही है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है, जैसे स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है, कुछ साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, तो वो साइकोलॉजिकल कॉफ की तरफ पॉइंट करेगी। और मान के चलिए ये बहुत ज़्यादा रेयर चीज़ नहीं है, आपको सुन के ऐसा भी होता है ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि साइकोलॉजिकल कफ भी काफ़ी कॉमन है। कई लोग को कुछ नहीं हो, बैठे बैठे सडनली खांसी आने लगती है और फिर जब लोगों का ध्यान चला जाता है तो खांसी चली जाती है। ऐसा बच्चों में खासकर और कुछ यंग फीमेल्स में भी ज़्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि थोड़ा अटेंशन सीकिंग बिहेवियर का पार्ट होता है। खुद को बीमार दिखा के वो दूसरों का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं। छोटे बच्चे इस तरह से चीज़ें कई बार करते हैं। ये साइकोलॉजिकल कफ की कैटेगरी में आता है। कई बार पेशेंट को खुद भी पता नहीं होता, लेकिन सबकॉन्शियस लेवल पे साइकोलॉजिकल कॉफ हो सकता है। इसके अलावा कुछ एज रिलेटेड कंसिडरेशंस है, जैसे कि अगर किसी बच्चे में अगर खांसी हो रही है तो वो एस्थमा की तरफ या इन्फेक्शन की तरफ पॉइंट करेगा। वहीं अगर उम्रदराज पेशेंट में अगर खांसी हो रही है तो स्मोकिंग रिलेटेड, एस्थमा के बदले ब्रोंकाइटिस होता है उम्र में, उसकी तरफ पॉइंट करेगा, या हार्ट फेलियर की तरफ पॉइंट करेगा। इस तरह की हिस्ट्रीज की तरफ पॉइंट करेगा। पेशेंट की वैक्सीनेशन हुई है कि नहीं, ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर पेशेंट को इंपॉर्टेंट इन्फेक्शन जैसे कि फ्लू, व्हूपिंग कफ, ये सब की तरफ अगर वैक्सीनेशन हुआ है डिप्थीरिया वगैरह के लिए, तो वो पॉइंट करेगा कि ये इन्फेक्शन होने का चांस कम है। वहीं अगर वैक्सीनेशन नहीं हुआ है तो चांस ज़्यादा है कि उसको उस बीमारी का इफेक्ट हुआ हो सकता है। यदि किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को रिसेंटली कोई बीमार व्यक्ति का एक्सपोजर हुआ, जो कि कोविड टाइम में एक तरह से बहुत इंपॉर्टेंट था, कि जैसे ही आप किसी कोविड व्यक्ति के संपर्क में आते थे उससे अगर आपको इन्फेक्शन फैल जाए तो आपको भी खांसी चालू हो जाती थी। तो यदि किसी व्यक्ति जो बीमार है उसको खांसी चल रही, उसके आप रिसेंटली संपर्क में आए हो, उसके बाद खांसी चालू हुई है,
तो ये भी पॉइंट करेगा कि इस पर्टिकुलर कारण से आपको खांसी हो सकती है। साथ में अगर कोई कॉन्करेंट मेडिकल कंडीशन है, जैसे हार्ट की बीमारी है, ऑटो इम्यून डिजीज है, किडनी की बीमारी है, ब्रेन की बीमारी है, कौन कौन सी अलग अलग तरह की बीमारियां आपको है, ये भी जानना समझना जरूरी है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में रिलेटेड हो सकती है खांसी। अगर किसी व्यक्ति को हार्ट का प्रॉब्लम है तो हार्ट फेलियर हो सकता है, ऑटो इम्यून डिजीज है तो लंग्स की इंटरस्टिशियल डिजीज हो सकती है जिसमें लोगों को खांसी होती है। किसी व्यक्ति को ब्रेन का प्रॉब्लम है, लकवा है, पैरालाइज्ड है तो एस्पिरेट कर सकता है या श्वास की नली में पानी चला जाए, इसकी वजह से खांसी हो सकती है। तो कौन सी बीमारी है वो भी इंडिकेट करेगी कि खांसी का कारण क्या है। इसके अलावा कुछ बीमारियों में या खांसियों में सीजनल वेरिएशंस होते हैं, जैसे एलर्जीज और वायरल इन्फेक्शन ज़्यादातर ठंड के मौसम में या ऑटम में ज़्यादा होते हैं, गर्मियों में इनका होने का चांस कंपेरेटिवली कम है। तो किस सीजन में हो रही है ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें थोड़ा सा बता सकता है कि खांसी का कारण क्या है। यदि हमें पेशेंट की इम्यूनिटी के बारे में पता है, मान लीजिए किसी को इम्यून रिलेटेड कोई बीमारी है, जैसे मान लीजिए HIV है, तो उसको न्यूमोसिस्टिस करीनी का इन्फेक्शन हो सकता है, बहुत सारे तरह के लंग इन्फेक्शन हो सकते हैं। तो यदि किसी व्यक्ति की इम्यूनिटी खराब है तो उसको अलग तरह से फंगल इन्फेक्शन हो सकते हैं, डेंजरस पैरासिटिक इन्फेक्शन हो सकते हैं। नॉर्मल इम्यूनिटी वाले को इस तरह ये वाले तरह के इन्फेक्शन नहीं, सिंपल वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का चांस ज़्यादा है। तो किस तरह की इम्यूनिटी है पेशेंट की, कौन कौन से वैक्सीन लगे हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो डिफ्रेंशिएट करने में मदद करता है कि खांसी का कारण क्या है। रात को होने वाली खांसी ज़्यादातर एस्थमा, रिफ्लेक्स डिजीज, हार्ट फेलियर और पोस्ट नेजल ड्रिप की तरफ पॉइंट करती है। अगर रात को खांसी बढ़ रही है और आपकी स्लीप को खासकर अगर डिस्टर्ब कर रही है तो वो डेफिनेटली साइकोलॉजिकल कॉफ नहीं हो सकता। स्लीप से रिलेटेड अगर कोई खांसी स्लीप को अफेक्ट करती है तो साइकोलॉजिकल होने का चांस नहीं के बराबर होता है। ये ज़्यादातर हर बीमारी में एप्लीकेबल है, क्योंकि साइकोलॉजिकल बीमारियां ज़्यादातर जानते बूझते टाइम होती है, नींद डिस्टर्ब यूजली ये नहीं करती है, तो वो साइकोलॉजिकल कफ को आउट कर देगा और एस्थमा की तरफ या हार्ट फेलियर की तरफ या पोस्ट नेजल ड्रिप की तरफ, रिफ्लक्स डिजीज की तरफ ज़्यादा पॉइंट करेगा। पेशेंट का हम फिजिकल एग्जामिनेशन भी कर सकते हैं, पेशेंट की ब्रेथ साउंड को सुन सकते हैं, पेशेंट को ऑस्कल्टेट कर सकते हैं, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा है कि नहीं, श्वास की मसल्स को यूज़ कर रहा है कि नहीं, ये सारी चीज़ें भी डिटेक्ट कर सकती है कि पेशेंट को कितना सीवियर प्रॉब्लम है और उसका आगे क्या चांसेस है, कितना जल्दी उसको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है। इसके अलावा पेशेंट का सैचुरेशन भी आप देख सकते हैं, यदि पेशेंट को खांसी हो रही है और साथ में सैचुरेशन कम है तो डेफिनेटली वो सीरियस बीमारी की तरफ पॉइंट करे। यदि किसी व्यक्ति को खांसी के साथ स्मेल और टेस्ट चेंज हो गया है तो वो खांसी साइनस इन्फेक्शन रिलेटेड होने का चांस ज़्यादा है। कोविड के टाइम पे भी लोग को टेस्ट का लॉस देखने को मिलता था, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। क्या स्मेल और टेस्ट पेशेंट का अफेक्टेड हो रहा है, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो मदद करेगा जानने में कि खांसी का कारण क्या है। यदि किसी व्यक्ति को खांसी के साथ ब्लड आ रहा है तो वो ट्यूबरकुलोसिस, कैंसर जैसी डेंजरस बीमारी की तरफ पॉइंट करेगा। सिंपल अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या खांसी जुकाम में ब्लड यूजली नहीं आएगा, तो अगर ब्लड आ रहा है तो डेफिनेटली आपको खांसी सीरियस प्रॉब्लम की होने की आशंका है। इस तरह के जो भी सिम्टम्स या डिसऑर्डर्स आपको हो रहे हैं तो आपको डॉक्टर के साथ डिस्कस करने की जरूरत है। खासकर अगर किसी को 1 महीने से ज़्यादा अगर खांसी चल रही है तो डेफिनेटली डॉक्टर से दिखाने की ज़रूरत है। यदि किसी एक पर्टिकुलर डॉक्टर के ट्रीटमेंट से आपको फ़ायदा नहीं मिल रहा है तो दूसरे डॉक्टर को दिखाइए, उनके साथ डिस्कस करिए, चेस्ट फिजिशियन को दिखाइए, टेस्ट करिए। मल्टीपल टेस्ट करने के बाद बीमारी की अक्सर तारन पकड़ में आ जाती है, उसके बाद ट्रीटमेंट करना थोड़ा ईजी हो जाता है। तो आज के टॉपिक में हमने डिस्कस किया क्लिनिकल फीचर्स की बेसिस पे कैसे हम डिफ्रेंशिएट करें कि खांसी का कारण क्या है। ये इस टॉपिक का सेकेंड पार्ट था। उम्मीद करूँगा कि इस टॉपिक से आपको कुछ नया जानने और सीखने को मिला होगा। आज के टॉपिक में जिन पॉइंट्स को हमने डिस्कस किया वो है खांसी कब हो रही है, ऑनसेट कैसा है, सडन हो रहा है कि ग्रेजुअल हो रहा है, फैमिली हिस्ट्री है या नहीं, पुरानी मेडिकल हिस्ट्री किसी और बीमारी की है या नहीं, पेशेंट के इवैल्यूएशन में, ऑस्कल्टेशन में, पेशेंट की जांच में कोई रेस्पिरेटरी साइंस वगैरह मिल रहे हैं कि नहीं, श्वास लेने में तकलीफ हो रही है कि नहीं, सैचुरेशन कैसा है, ऑस्कल्टेशन की क्या फाइंडिंग्स है, एक्सरे में क्या है, सीटी स्कैन्स में क्या है, पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट में क्या है, कखार की जांच में क्या है, ये जानने में मदद करेगा कि खांसी का कारण क्या है। इसके अलावा खांसी किस स्पीड से बढ़ रही है, स्टेबल है एक लंबे समय तक या धीरे धीरे करके बढ़ रही है, ये इंडिकेट करेगा कि अंदर बीमारी बढ़ रही है कि नहीं, दवाइयों को रिस्पॉन्स मिल रहा है कि नहीं, ये भी इंडिकेट करेगा कि वो सीरियस बीमारी है कि माइल्ड बीमारी है। कोमॉर्बिड कंडीशन क्या है, यानी कि पेशेंट को हार्ट का, किडनी का, लिवर का, ब्रेन का किस तरह की साथ में बीमारी है, वो इंडिकेट करेगा कि खांसी का कारण क्या है। किसी व्यक्ति को अगर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है तो वो साइकोलॉजिकल कॉफ की तरफ पॉइंट करेगा। यंग पेशेंट में, बच्चों में होने वाली बीमारी अलग है, उम्रदराज पेशेंट में बीमारी अलग है, तो ये भी पॉइंट करेगा कि खांसी का कारण क्या है। वैक्सीनेशन हुआ या नहीं, किस पर्टिकुलर बीमारी के लिए वैक्सीनेशन हुआ है, वो इंडिकेट करेगा कि पर्टिकुलर बीमारी को होने का चांस कितना है।
किसी पर्टिकुलर एरिया में आपने अगर ट्रैवल किया है और किसी पर्टिकुलर इन्फेक्शन या व्यक्ति के संपर्क में अगर आए हैं तो वो इंडिकेट करेगा कि आपको उसी व्यक्ति से इन्फेक्शन पड़ा हो और उसी वजह से खांसी हो रही हो। इसके अलावा आपकी इम्यूनिटी कैसी है, कोई इम्यूनिटेड बीमारी तो नहीं है, कोई खांसी का पर्टिकुलर सीजनल वेरिएशन हो रहा है कि समर में हो रही है कि विंटर में हो रही है, ये भी इंडिकेट करेगा कि खांसी किस कारण से हो रही है। रात को ज़्यादा खांसी हो रही है तो ये एस्थमा, GERD, पोस्ट नेजल ड्रिप, हार्ट फेलियर की तरफ पॉइंट करेगा। इसके अलावा स्मेल और टेस्ट चेंज अगर हो रहा है तो वो साइनस प्रॉब्लम की तरफ पॉइंट करेगा। खांसी में अगर कफ आ रहा में अगर ब्लड आ रहा है तो वो डेंजरस बीमारी या कैंसर या निमोनिया या किसी और ट्यूबरकुलोसिस जैसी बीमारियों की तरफ पॉइंट करेगा, जो कि ज़्यादातर डेंजरस होती है। जो भी इश्यूज हो आपको आपके डॉक्टर के साथ डिस्कस करने की ज़रूरत है और बीमारी को टेस्ट करके इवैल्यूएट करके सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है, अगर आपको एटलीस्ट 1 महीने से ज़्यादा खांसी चल रही है तो। टॉपिक में उम्मीद करूंगा कि आपको नया कुछ सीखने को मिला होगा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, टॉपिक एंड करने से पहले उन्हें रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें। जो लोग हमारे चैनल पर खांसी और कफ रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस टॉपिक रिलेटेड हमने ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस किए, उसे चेकआउट करिए, काफ़ी कुछ नया जानने और समझने को मिलेगा। थैंक यू।